हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि सैमसंग गैलेक्सी A35 5G फ़ोन में आप लोग साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक सैमसंग गैलेक्सी A35 5G फ़ोन है और इस फ़ोन में जो आपको साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, आपके स्पीकर से जो है अगर कोई भी आवाज़ नहीं आ रहा है गाइस, यहाँ पर से आप लोग वीडियोज़ वगैरह प्ले कर रहे हो तब भी आपके स्पीकर से कुछ भी आवाज़ नहीं आ रहा है, कॉल आने पर भी आपके स्पीकर से कुछ भी रिंगटोन वगैरह नहीं बज रहा है, नोटिफिकेशन आने से भी नहीं बज रहा है, मतलब आपका जो स्पीकर है गाइस काम ही नहीं कर रहा है, कुछ भी यहाँ पर से नहीं बज रहा है। अगर आप लोग सोच रहे हो कि आपका जो स्पीकर है वो ख़राब हो चुका है गाइस, लेकिन इस फ़ोन में आपको एक सेटिंग्स भी देखने को मिलता है। अगर वो ऑन रहेगा तब भी आपका स्पीकर काम नहीं करेगा। तो इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिए, क्योंकि मैं उस सेटिंग्स को जो है दिखाऊंगा आपको, कैसे इसको बंद करेंगे ये भी आपको बताऊंगा। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिएगा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जाना है अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एक्सेसिबिलिटी का। तो इस एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा हियरिंग एनहेंसमेंट्स का। तो इस हियरिंग एनहेंसमेंट्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा म्यूट ऑल साउंड्स का। अगर आपके फ़ोन में गलती से भी ये ऑप्शन ऑन रहता है तो आपके फ़ोन में जो है कुछ भी साउंड नहीं आएगा, पूरे फ़ोन का साउंड गायब हो जाएगा, आपको लगेगा कि आपका स्पीकर ख़राब हो चुका है। तो इसलिए इस ऑप्शन को ज़रूर से चेक कीजिए। अगर आपके फ़ोन में ऑन है तो इस पर क्लिक करके इसको बंद कर देना है। स्विच को बंद करते ही आपका साउंड प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने सैमसंग गैलेक्सी A35 5G फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।